Hey guys, and welcome to my channel. It's a travel and food doctor here, and today we are at the Agra Fort. Look at this red fort from Agra. We are going to enter now. Let's see what holds in store for us. Looking very nice. Red stone. You have the red fort in Delhi as well. So this is the one in Agra. Let's see what's there inside. And we are in the Agra fort. Ashok has found some insect to squash. This is the entrance. The entrance fee is 40 rupees today because it's a Friday. Otherwise it is 50 rupees per Indian. Foreigner rates are a bit high. They don't allow any kind of foodstuff, bags, etc. So you want to check that. And obviously today being Friday, the Taj Mahal will be closed. So you have to keep in mind that fact. Let's see what is there. It's supposed to be a maze, and there will be many guides which will kind of persist with you. Their official rate is some 975, but they will drop down to somewhere around 500 or 400. Look at this nice inscriptions of the Mughal architecture. This is the first entrance gate. Life is started clicking. Any opinion about the Agra Fort? She's a bit camera shy, so we'll go inside and let's see, check out. Now entering the Agra Fort. You can hear some guides around if you don't hire your own. Look at the stall walls. Must be some 30 feet, I guess. Echoing. So the guide is trying to rope me in, but I have not given up. So apparently these lines are there so that elephants and horses can't climb. And there was echoing. The echo kind of alerts you to the, you know, the enemy is going to enter. That's all what they are saying. Don't know what is the truth, but that's it. Look at this red soil, red bricks. Bit of steep here. Pretty cold, so bearable and nice. There's lots of places where you can click pics. Wow, look at this. Let's wait for Ashwik to come. He's not in a good mood today.
Let's see if the Redfoot can cheer him up. No need to be scared, Ashok. Come. So we have finally gone with the guide. Kind of bargained to up to $400. I guess that's what it is. You do need some kind of guidance for sure. And I haven't read much, so I've decided to go for it. तो नूर जाती नमाज पढ़ने जाती नगीना मस्जिद में आती, और ये उनका डाइनिंग हॉल होता था जहाँ बच्चे बैठे हैं, कारपेट बिछाया जाएगा, चौकी लगाई जाएगी, इस तरह बैठ जाएगी, मुझे बैठ के बताऊँ पालती मार किया समझ गए नहीं समझ नहीं सर नहीं पूछ लेना चाहिए अभी कैसे बैठते ठीक है। और ये उस समय देखिए सर उनके बेडरूम होते थे, बेड गद्दी तक ये सर लगाए जाते थे मुगल टाइम में, और कॉटन के पर्दे बांधे जाते इन कंगूरों से। और जब सर्दी का टाइम क्या होता तो उन झरोखों के पीछे अंगीठियाँ रखी जाती, इस लॉकर से ज़्यादा सर्वेंट कोयले वाली, तो एकदम से पैक। अब आ गया सर जी फेस्टिवल होली दिवाली ईद, तो यहाँ पर डांस होता था, देखिएगा बादशाह बैठता उस छतरी के नीचे राजा, और उस जरूरी में रानी, इधर दासियाँ खड़ी हो जाती फूल बरसाने के लिए। तीन सीट हैं इनका, दूसरे मेहमान जिनको आप गेस्ट हैं बुलाएं या ना बुलाएं तो उनके लिए रिजर्व रहते हैं। तो सर ये डांस महल भी है, स्कूल अशोक स्कूल में पढ़ाई होगी, मुगल स्कूल। Yes, this is school. Okay. This is school, Ashvik. आइए स्कूल में। ये शो में का लाइब्रेरी, इनमें बुक्स में, इस सब में बुक्स रखी जाती थी, गिफ्ट रखने के लिए शोकेस में, और ये भी वो बना है रहा थी। स्वास्थ्य के लिए ये ओरिजिनल है, और बहुत कॉपी। ठीक है बाबू, पढ़ाई हो गई, छुट्टी हो गई। चल चलो है बस खाली बस ये उस समय का एयर कंडीशनर है, एयर कंडीशनर वेल की छत का अंडरग्राउंड सिस्टम से पानी आएगा, उस नहीं नहीं मैं हूँ ना सामने, तो झरोखे से नीचे आएगा मैं, और इसमें से निकल के यमुना रिवर में चला जाएगा आपको बता। तो ये है उस समय का वाटर ड्रेनेज सिस्टम, देखिए सही सब सारी विंडो हम देख रहे हैं, इस समय सोल्जर खड़ा होता था टाइम में भाले ले लेके, और ये है सर्वेंट पैलेस। तो ये जब दोबा भाई की मैम शादी हुई थी अकबर के साथ, तो मैडम ओवर 150 लेडीज सर्वेंट आई थी, डॉली सिस्टम में बैठता है उनके लिए है सर्वेंट वाटर बने हुए अभी थी। हे वैश्विक सीवेज सिस्टम क्या है जी एयर कंडीशनर के लिए
आप इधर आइए सर, आप इधर आइए, क्या मेरे कोई भी मेक मेमोर लेकिन ठीक है सर, आप सामने जाइए। किधर देखिए साजन की बेटी का मैच सोमनाथ के मंदिर का गेट रखा है सर, ओके उसके अंदर आइए। सोमनाथ मंदिर के 16 फीट हाइट है, 13.5 फीट चौड़ाई है सोमनाथ मंदिर के। सोम एक चीटिंग अब ये सब देख रहे हैं, ये सब पीतल है, साजा की बेटी का मेल है, रुचनारा का पालकी वाली डिजाइन है। यहाँ का डांस देखना, एंजॉय करना, ये उसका काम होता है। शादी तो नहीं हुई थी ना रुचनारा की ना झानारा की, दोनों बेटी में किसी की शादी नहीं हुई थी। यहाँ से तो अपनी मम्मी डैडी के मकबरे आई मीन ताजमहल को देखती थी, उधर से हम भी देखेंगे। अशोक के हाथ दग और जब भी याद आती मम्मी डैडी की तो यहाँ से ताजमहल देखते थे, जो आप देखिएगा फर्स्ट क्लास भी यहाँ से ताजमहल का दिख रहा है। और मैं अभी आपको थोड़ा सा इसके बारे में पूरा बता देता हूँ। इधर टाइगर रहता था उस समय सिक्योरिटी के लिए, रॉयल टाइगर बंगाल से मंगाए गए थे मैम, और उधर क्रोकोडाइल जो पूरे फोर्ट को कवर करती है, जैसा अभी मैंने आपको बताया नीचे ये, और उधर मुगल सोल्जर टोप लगा के बैठ जाते थे। अब देखिए ये ताजमहल है सामने में, देख रहा है वाइट मार्बल का है, मकराना राजस्थान फोर्ट वोट बना हुआ इसके आगे वो है, वो अभी नहीं दिख रहा है फोर्ट की वजह से, इसलिए ताजमहल में जब आपका मिला नहीं गलती कुछ फोटो फर्स्ट क्लास जा रही है ठंडी हवा के लिए। और इसमें ज्वेलरी रखी जाती थी, अब देखो मेरे पास से देखो इसमें क्या होता था, पानी भर दिया जाता पूरे दीवार में ठंडा रहा है। इधर लैंप लाइट के लिए लाइन, यहाँ कारपेट करते बिछाओ, डांस देखो एंजॉय करो, खाना पीना मस्त रहो। अश्विक इनको क्या बोलेंगे सर, एक तो जानता नहीं, गाइड भी लेता नहीं, किसको क्या बोलते हम तो कुछ नहीं बोलेंगे, टूरिस्ट है मैडम गाइड लेता नहीं। बोले पापा नीचे बैठे बैठते ही थप्पड़ मार दिया सारे, क्या आपकी तरह टूरिस्ट को मारा। बोले क्या हुआ, मैं सर ये प्यार करती है मुझे इसी तरह करती है। बोले 500 क्या फाइन। बोले दूसरों को बीट करा रहे हैं, हम पीछे पीछे दौड़ के आ रहे हैं, पापा सुन ही नहीं रहे। ऑर्डर चलता था दैट टाइम अष्ट धातु के बने हुए हैं, जब इसमें से पानी ओवरफ्लो होता तो उसमें चला जाता, और राज साजा मोहताज इसमें बैठ जाते थे पेड़ डाल के एंजॉय के लिए। ऊपर नीचे जो रूम देख रहे हैं इन सब में अंगूर का बाग होता था, कुछ पेड़ लगे हुए शैम्पिल के लिए साइड से, और ऊपर नीचे जितने रूम हैं इनमें हरम की दासियाँ रहती थी काम करने वाली उस समय मोबाइल डाइन में। और ये जो हम देख रहे हैं सामने वाटर टैंक है, उसमें से पानी आता था उस समय। अब समझने वाली बात है, यमुना से लेदर के बैग से सर्वेंट लोग पानी भर के लाते ऊपर चढ़ाते रहते थे इस पे, और फिर उसके बाद क्या करते थे जब वो नहाते तो प्रेशर से खोलते। ग्रेप पाइंस उसके नीचे तहखाना है और फांसी घर है जी, जिस जो अनऑफिशियल रानियाँ होती है अगर इनके कहने से काम ना करें तो हम क्या करते थे ये लोग,
उस जो काम ना करती दासी उसको लेके नीचे ले जाके फांसी लगा दो और बॉडी को क्रोक उड़ाई या टाइगर के सामने ले जाके पटक दो, यानी फिर इस मामले और ये सिर्फ फेसवेट मिरर्स शीश मन सामने इसमें सर एक वो बनाए बाथरूम ठंडे पानी के लिए, तो मुमताज क्या करती थी, नहाती थी उसमें जाती और ऊपर साइड में बनाए गर्म पानी, और जब माने के बाद फ्रिज होती तो नीचे चली जाती ड्रेसिंग के लिए, वहाँ से एकदम से प्रॉपर तैयार होने के बाद उस खास जगह में जाते जहाँ से हमारे सारे इंतजार कर रहे हैं। इसमें छोटे छोटे शीशे लगे हैं, ये शीर जाती हरफ नामक शहर से मंगाए गए, हरफ नामक शहर से सीरिया जी सर सीरिया से आए थे उस समय, और एक कैंडल का लाइट जला दिया जाए अभी इसमें तो पूरे महल में लाइट ही लाइट हो जाएगी। कुछ टूरिस्ट शीशे वगैरह निकाल के ले जाते थे और कुछ आप समझ गए होंगे ऑफिशियल एक्टिविटीज। अब यहाँ पर मान सपोर्ट के लिए गेट बना रहे हैं, ये सेकंड डॉटर के लिए, पहले हमने देखा मैं दोस्त आ रहा देखा मम्मी डैडी का महल, अभी सेकंड डॉटर जहाँ आ रहा है वही सिस्टम सेम डिजाइन सेम क्रोकोडाइल रॉयल टाइम पालकी का, ये पालकी वाला डिजाइन आपको हम दिखाएंगे नेक्स्ट फर्स्ट क्लास सेक्शन का सब लोग। नहीं यार है शाहजहां पैलेस, चल चल क्या दिस ब्यूटीफुल ये है शाहजहां का जेल, शाहजहां को यहाँ पर अरेस्ट किया था उनके बेटे औरंगजेब, 8 साल पर यही शाहजहां नजर बन रहे हैं, इसमें थोड़ा ये फाल तेज चलता था उसी बात अटैक से, जब ये जेल में बनते तो हाथ धो के नमाज पढ़ने जाते थे, और ये सर्दी के टाइम में यहाँ पर लेटरिन बात वो लेटरिन है वो बाथरूम है, सर्दी के टाइम में उससे नीचे चले जाते सोने के लिए, और फ्री टाइम में यहाँ पर मैं चेस खेलते थे चेस में जी शतरंज वो होती है ना गोटी गोटी की जगह अनऑफिशियल थोड़ा दाल लोग इस्तेमाल करते हैं, चने की दाल चने की रोटी यानी चने वाला आइटम खाने मिलता है और कोई नहीं। जब उनका डेथ हो गया 1658 में 1600 का डेथ, तो उनकी बेटी थी जहाँ आ रहा वो उनकी बॉडी को ताजमहल में ले जाके दफन करवा दिया, तो ये है शाहजहां की दाल, शाहजहां का डेथ हुआ तो इसी रास्ते से बॉडी ताजमहल के लिए गई थी। अश्विक पड़शील थे ते जो हम नीचे दूर देख रहे हैं मैं हूँ बेटा, चोट लग जाएगी उधर दूर रहो, चोट लग जाएगी उधर बोल में कौन है, टाइगर रहता है उधर नीचे समझे, देखो नीचे इन दरवाजों में उस समय मीना बाजार लगता था लेडीज मार्केट फ्राइडे टू फ्राइडे, और ऊपर हम जो देख रहे हैं ऊपर वाले रूम है 9 रूम इधर तो अकबर के नवरत्न होते हैं ना, बीरबल तानसेन टोडरमल मुल्ला दो प्याजा फैजी मानसिंह जैसी सारे मिनिस्टर के ऑफिस, और उधर हम जो देख रहे हैं सर 8 रूम ऑफिशियल रिकॉर्ड रूम,
और ये जो हम देख रहे हैं सर, ये शबे का दीवान खास, आई मीन पार्लियामेंट। तो यहाँ पे कैबिनेट मीटिंग होती थी पार्लियामेंट में, और जो भी यहाँ पे डिसीजन लिया जाता था उसे आप पब्लिक को सुनाया जाता दीवान यहाँ में। तो गर्मी में और बरसात में अंदर मीटिंग, और सर्दी में बाहर मीटिंग, उस पर बैठते थे वापस आ जाओ। ये दोनों के लिए अलग अलग सीट है, मिनिस्टर लोग नीचे बैठते थे। ओके मैम, अंडरस्टैंड, ये ओपन। अरे मैम आप फोन कर रहे भाई, इनमें ब्रिटिश ने अटैक किया, सीधा बॉल इधर देखी छतरी के ऊपर लगा, छतरी से स्लिप होके बॉल चला गया बाउंसर हुआ, सीधा बाउंड्री बाहर जाके अंदर जाके धस गया और सिक्सर लग गया महाराज जी। यस सर, राधे राधे। था मई जून जुलाई शाम को, तो रानियों के लिए लाइट के लिए व्यवस्था थी, शॉपिंग करती थी यहाँ पे सब, इस तरह से लाइट होती थी। फिर एंजॉय करते थे, और जो रानियाँ शॉपिंग के बाद अपना सामान चेक करती थी तो ताजा के वो होते सिक्योरिटी वाले, वो होते थे किन्नर, किन्नर नीचे चला जाता था, साझा इशारा करते कि ये रानी हमारी कभी महल में नहीं है, इसको इशारा करते। अभी आप बोल नहीं सकते ना, मैडम साथ है ना, अगर मैडम वहाँ बैठे होंगे आप अकेले होंगे तो बोल देंगे, इसको बोलो। तो आप क्या बोलते थे मालूम है, कि आप उधर से देखो, मैं जैसे देखता हूँ क्या शॉपिंग कर रही है, आपको अच्छा लगे फिर आपकी शॉपिंग कर रही है, मैं इनको देखता हूँ आप उधर से देखो, जो अच्छा लगेगा एक दूसरे को बताएंगे। लेकिन बोलते क्या थे, करते क्या थे। महामंगा का बेटा था आदम खान, ये भी मतलब क्या कि स्टोर दो। और ये नगीना मस्जिद अंदर है, आप जहाँ जाएंगे तो जूते चप्पल उतारने पड़ते हैं, मस्जिद है मस्जिद। गोल्ड और सिल्वर शॉपिंग मॉल इधर, इधर आरबीआई मिंटिंग, तुरंत एटीएम कैश कर लो, तुरंत सामान चेक करो, पैसे कम पड़े फिर निकाल लो, फिर चेक करो फिर निकाल लो, इसमें उंगली पर भी दबाना हुआ कुछ नहीं, पिन कोड नहीं कुछ नहीं, कुछ नहीं होता। क्वीन के लिए एक पॉइंट मिलता था उसके नाम का, दिखाओ तुरंत पैसे आइए। अभी क्या साइन करना है, साइन करना बटन दबाना है, लेट नहीं जाना, कुछ नहीं जी, इससे ज़्यादा फास्ट था आज के टाइम। यानी जजमेंट कोर्ट में ऊपर मयूर सिंहासन था, पीकॉक थ्रोन, दोनों विंडो में रानियां बैठती थी, और यहाँ बैठते थे बीरबल, इधर फरियादी, दोनों सैक्सी मंत्री। जब साजा यहाँ बैठते थे तो कोहिनूर हीरा लगा के रखते थे क्राउन में, गोलकुंडा की खदान हैदराबाद में मिला सर वो, बाद में दिल्ली से लिया ईरान के राजा नादिर शाह अब्दाली ने, उनसे युद्ध करके पंजाब के राजा रंजीत सिंह, और रंजीत सिंह का बेटा दिलीप सिंह अंग्रेजों ने ले लिया लंदन में, अभी कोहिनूर डायमंड लंदन में। और इधर जनता कहाँ बैठे थे ना, सुनो, जनता इधर से इधर लाइन लगा के खड़े होता था, इंसाफ के लिए उधर से लाइन लगा के वहाँ से खुद टर्न लेके इधर आता था। अब वो है मोती मस्जिद, साजा की आम जनता के लिए साजा ने बनवाया था, अभी टूरिस्ट के विजिट के लिए बंद रहता है, इंग्लिश जमाने की तोप रखी है, चलती नहीं है सर ये। और ये जो हम देखिए सामने एक स्टेप वेल हुआ है, बंद है, खाली है, पब्लिक के पानी के लिए होता, पीने के लिए उस समय। इधर हम देख रहे हैं वो है जॉन रसेल कॉलविन था, ब्रिटिश गवर्नर नॉर्थ ईस्ट इंडिया में, इसी फोर्ट में रहता था, गोल्ड और डायमंड जो हमने दिखाया सर आपको वहाँ से निकाला, इसने निकलवाया। 1857 में कोरोना की बीमारी नहीं मर गई, और कोविड की तरह बीमारी फैली, पाकिस्तानी बॉडी को नहीं ले गए, इसीलिए इसको यहीं पर
दर्शन किया जब से लेके आज तक है रात में कभी कभी घूमता ये मेस बना हुआ है भोजन के लिए यहाँ पे भोजन तैयार होता है भूख लगी है तो पूछ ले सर नहीं नहीं अभी हम जो देख रहे हैं सर ये रखी है ना लाइट वाले बॉक्स साउंड आई है लाइट एंड साउंड स्टार्ट होगा अभी नेक्स्ट ईयर अभी दो महीने बाद चालू हो जाएगा जनवरी में और वहाँ पर टूरिस्ट बैठेंगे सीट लगाएंगे सीट पर फिर शाम को स्टार्ट होगा 6 बजे से उसके लिए अलग से टिकट आइए ना मैडम ये सलीम का लव पॉइंट है ये आपको सलीम अनार जी हाँ इसी पैसे कबूतर उड़ाता था ओके मैडम जो छोटा विंडो है अंदर रहे आइए चल चलो कम बैक ग्रेप पाइन अच्छे के लिए एक दीपक जला दिया जाता है 12 दिन 13 दिन तक कंटिन्यूस हाँ वो तो हिंदू का ही है तो सर जैसे किसी हिंदू को लगा या बस नहीं आता नहीं पहले अभी दिख रहा है हम ताजमहल देख रहे हैं यहाँ से हाँ आप फोकस करते हैं यहाँ से कितना बड़ा दिख रहा है वहाँ से जाके और ये लैंप लगा ये मिस्टर का है मीना बाज किधर है अच्छा चीज मिलेगा And that's it for the Agra Fort. We are returning back. Hope you had a good time. Do subscribe to my channel. Press the bell icon. Like, comment and share. Do check out my other videos of Mathura, Vrindavan and Agra. See you in the next one. Take care.